आज केटीएन न्यूज़ पे जानते हैं कि अपाचे हेलीकॉप्टर से कैसे बढ़ी इंडियन फोर्स की ताकत और पाकिस्तान को दवाओं के साथ साथ दुआओं की भी है ज़रूरत। बायलैटरल ट्रेड रद्द करने के 1 महीने बाद आज पाकिस्तान ने मजबूर होकर लाइफ सेविंग मेडिसिन की इंपोर्ट इंडिया से अलाउ की। कुछ दिनों पहले पाकिस्तान ने इंडियन प्रोडक्ट्स बॉयकॉट करने के लिए सोशल मीडिया कैंपेन भी चलाई थी, लेकिन अब मिजाज कुछ बदले बदले से है। वैसे मोदी जी ने पाकिस्तान का जैसा हाल बनाया है, उनको दवाओं की नहीं दुआओं की जरूरत है। ऑर्डिनरी केसेस में अगर अक्यूज की कस्टडी जांच एजेंसियों को नहीं चाहिए होती है तो कोर्ट्स उन्हें जेल भेज देते हैं। पी चिदम्बरम का मामला अपने आप में पहला ऐसा मामला है जहां जांच एजेंसियों को अक्यूज की कस्टडी नहीं चाहिए और अक्यूज इंसिस्ट कर रहा है कि उन्हें जांच एजेंसी की कस्टडी में रहना है। इस पर हमारे सर्वोच्च न्यायालय ने अक्यूज्ड को हिरासत में रखने के लिए जांच एजेंसियों पर दबाव डाला है। वैसे भी हमारे कांग्रेस के नेता ऑर्डिनरी कहा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है। नेबर्स एनवी एंड ओनर्स प्राइड। नहीं, हम कश्मीर की नहीं अपाचे AH-64E हेलीकॉप्टर्स की बात कर रहे हैं। आज इंडियन एयरफोर्स में अपाचे हेलीकॉप्टर शामिल हुए। ये अटैक हेलीकॉप्टर्स एंटी आर्मर मिसाइल्स फायर कर सकते हैं। इनमें एडवांस सेंसर्स लगे हैं जो छिपे आतंकवादियों को ढूंढ सकते हैं। ये दुश्मनों के रडार के पकड़ में कभी नहीं आ सकता। वैसे पाकिस्तान तैयार रहे, इंडियन एयरफोर्स अगले चाय नाश्ते के लिए अब अपाचे में आएंगे। न्यू ट्रैफिक रूल्स पे आज सोशल मीडिया पे काफी चर्चा है। सरकार ने ट्रैफिक वायोलेशंस पे पेनल्टीज बढ़ाई है ताकि लोग ट्रैफिक रूल्स फॉलो करें। ऐसी खबर है कि पेनल्टी की इस धनराशि से सरकारी खजाने को बहुत लाभ होगा। हमारे लिबरल्स को ये बात जैसे ही पता चली, उन्होंने ट्रैफिक रूल्स फॉलो करने की ठान ली है। एक एक रूल फॉलो करूंगा, मैं ये प्रूफ करके ही बताऊंगा कि मोदी है तो मंदी है। देखता हूँ मोदी कैसे कमाता है, चाहे इसके लिए मुझे सारे ट्रैफिक रूल्स फॉलो ही क्यों ना करने पड़े। लेटेस्ट अपडेट्स और नरेटिव्स जानने के लिए देखते रहिए KTN न्यूज़।